दोस्तों, आप योगी आदित्यनाथ को तो जानते होंगे, जो कि यूपी के मुख्यमंत्री होने के साथ साथ बहुत ही एक दबंग व्यक्ति है। उनके इस व्यवहार से लोग उनके बहुत फैन है। उनको लोग कलयुग का परशुराम भी कहते हैं। लेकिन आपको बता दूं कि दोस्तों, योगी आदित्यनाथ भारत में नहीं बल्कि विदेशों में भी बहुत फेमस है। और दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ को बुलडोजर बाबा के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि उन्होंने बहुत से बदमाशों को इस बुलडोजर की ताकत से घुटनों पर टिकाया है। इसलिए योगी आदित्यनाथ को बुलडोजर बाबा के नाम से भारत में नहीं बल्कि पूरे विश्व में जाना जाता है। हाल ही में हमारे स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को अमेरिका में बुलडोजर बाबा नाम से एक रैली निकाली गई, जिसमें बुलडोजर पर आगे एक पोस्टर लगाकर उस पर बुलडोजर बाबा लिख दिया गया और एक बहुत ही शानदार रैली निकाली गई। यह रैली और किसी ने नहीं, हमारे भारतीय प्रवासी भाइयों ने निकाली। तो आप जान सकते हैं कि हमारे इंडिया का कल्चर विश्व में भी फैल रहा है। आपको क्या लगता है, 2024 में मुख्यमंत्री आदित्यनाथ क्या प्रधानमंत्री बन सकते हैं? अपनी कमेंट में राय जरूर लिखिए।